जब कोविट हिट हुआ था तब आज तक का सबसे बड़ा रेकॉर्ड हुआ था जो कि 35 करोड लोग एक टाइम पे एक लाइव मैच देख रहे थे और वो मैच थी IPL की इंडिया में IPL बस एक गेम या टोर्नामेंट नहीं बल की असली इमोशन है लोग पागल है IPL की बीचे स्टेडियम खचा खच बरा हुआ रास्ते पे प्रोजेक्टर लगा के लोग IPL देखते हैं जिस दिन IPL होता है उस दिन होटेल, बार, क्लब, हर जगा पे टीवी पे सिर्फ एक ही चीज़ हो कि है IPL पर क्यों लोग IPL देखते हैं? सबसे पहली बात ये कि IPL एक छोटी मैच है, कमपारेटिवली 20 ओवर की ना की 50 ओवर की एक स्टडी के हिसाब से 61% लोग IPL मोबाइल से दिखते हैं ओफिस से ट्रेन में या बस में घर जाते वक्त, काम करते करते, खाना पकाते पकाते या फिर जो भी आब सोच चकते हो वो करते करते पबलिक IPL देखती हैं इसमें बहुत सारे स्टेट्स और सिटीज पाटिसिपेट करती हैं एक भावना जुड़ी होती है लोगों की मुंबई की मैच है और तुम पबलिक में बोल दो की मुंबई आज हारने वाली है तो फिर भाई बहुत कुटाई हो सकती है तुमारी बहुत सारे सिलिब्रिटिस आते हैं IPL देखने बिजनेसमेन लोग आते हैं तो लोगों को उन्हें देखना पसंद है हर साल कोई खिलाडी नया आता है जो चमकता है और अपने पफॉर्मन्स से लोगों का दिल जीतता है IPL की एक अजीब सी बात ये है कि end तक पता नहीं चलता कि कौन जीतने वाला है एंड में कुछ भी चेंज हो सकता है गेम पल्टी हो सकता है हो सकता है कि किसी टीम का 10 रन पे 5 विकेट है फिर भी वो टीम जीत सकती और किसी टीम ने अगर 20 ओवर्स में 200 रन बनाये तो फिर भी अगली वाली टीम 200 मार के जीत सकती है इससे हमें ये सीखने मिलता है कि जिन्दगी में हमें हार नहीं मानने चाहिए कभी भी क्योंकि जिन्दगी कभी भी पल्टी हो सकती है जब तुमें ऐसा लगे कि तुम हारने वाले हो फिर भी तुम जीत सकते हो अपना होसला बुलंद रखो और बस काम करते रहो सबसे मेन बात ये है कि जो एनरजी क्राउड में होती है वो कहीं नहीं होती है अगर आपने कभी लाइव मैच IPL का स्टेडियम में देखा हुआ है खचा खच बरा हुआ तो फिर आपको पता ही होगा कि भाई क्या जबरदस एनरजी होती है एसी एनरजी दुनिया में शायद ही कहीं मिलती होगी एक आखरी बात जो कि है IPL को IPL बनाते हैं लोग अगर लोग नहीं होंगे तो IPL का मजा ही नहीं आएगा तो जो है वो है आपकी वज़े से आप सभी का धन्यवाद फिर मिलते हैं और लाश्ट बॉल पर या तो चक्का मारता है या तो क्लीन बोल्ड लेकिन यार भाई रिलाक्स करो वापस एक मैच खेल सकते हैं बढ़ हार मत मानो